दुनिया जितनी पागल कहे रिश्ता तोड़ दे उतना बढ़िया है, जितने रिश्ते टूट जाए ना दुनिया से उतना अच्छा है। क्यों? क्योंकि इन रिश्तों में कहीं कोई सुख नहीं है, कहीं कोई आनंद नहीं है। एक दिन जा कर के जब ठोकर लगती ना तब समझ आता अरे राम राम राम, दुनिया तो ऐसी है, दुनिया तो वैसी है, सबके असली चेहरा बाहर आ जाते हैं। इसलिए नाता सबसे पक्का वाला कोई है तो वो ठाकुर जी के साथ है।